कहाँ से हैं सर आप? गोंडा से। गोंडा से। ये कौन है आपके? मित्र हैं। मित्र हैं। इन्हें ही बताना, जब तुम्हें आराम लगे तो इन्हें बताना, ठीक है? ठीक। ये प्रॉब्लम बता दो अपनी पूरी। कमर में दर्द है, हाँ। सर्वाइकल प्रॉब्लम है। काफी टाइम से। हाँ, बैठ और नहीं ये पा। बताया आपको ये इसमें भी दर्द होता है? हाँ, इसमें भी दर्द है। हाँ, इसमें और जब दर्द। सीधा लेट जाते हैं तो पैर में सुन्नापन आने सुनना लगता पड़ा है। ठीक है, आप बिल्कुल ठीक है और ये हो जाएंगे। घुटने में दर्द है थोड़ा सा। ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। आप दौड़ेंगे, भागेंगे, कूदेंगे, वजन उठाएंगे, सारा काम करेंगे। जी। ठीक है? कुछ होगा अरे बाप, नहीं होगा। अरे बाप। बैठ जा, बैठो पूरे। हाँ, उठ जाओ, बैठो। चलो उठो। बैठ ना पाऊंगे तो नहीं बैठ पाओगे, तुम स्पेशल बने हुए हो तो ना बैठ पाओगे। चलो, हल्की हुई है? लग रही है। किसने लग रही? बहुत लग रही। देख के आपके आए ना फेसबुक। फ्री छोड़ो। उठा एक साथ। ठीक, हल्की हुई है ना पहले से?